भाई देख सकते हो यहाँ पर ट्रैक्टर चालू है तो भाई साहब यहाँ पर बहुत सारे बगुले आ चुके हैं। ये देखिए भाई लोग यहाँ पर रूटर मार रहे हैं हम लोग खेत में। और ये देखिए गाइस बहुत सारे बगुले आ चुके हैं यहाँ पर, क्योंकि भाई इनको भी कीड़े मिलेंगे खाने के लिए और इनका भाई पेट भर जाएगा। बहुत सारे बगुले आ चुके हैं यहाँ पर। ये तो बस शुरुआत है, अभी बहुत सारे बगुले आने बाकी हैं। ये देख लो भाई।